नमस्कार। 4440 का बोर्ड है। तो इसमें हमें आईपी हम हर कंपोनेंट को जो है रिपेयर कर सकते हैं फोल्डिंग आयरन से ही, और उसको चेंज कर सकते हैं। लेकिन जब आईसी का नंबर आता है तो फोल्डिंग आयरन से या फिर डिसफोल्डिंग वायर उसका यूज करते हैं। तो उससे काफ़ी टाइम लग जाता है, क्योंकि एक एक पिन को साफ करना होता है, बहुत सारी पिनें होती हैं। और जो नॉर्मल कंपोनेंट है हमारे 2 पिनों की होती है, ज़्यादातर 3 पिन की हो जाएगी, तो उनको आराम से हम निकाल लेते हैं। लेकिन जब ये आईसी का नंबर आता है तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत सी आती है। डिसोल्डरिंग पंप है जो इलेक्ट्रिक है, और विदाउट इलेक्ट्रिक भी है, लेकिन वो इतना यूजफुल नहीं है। वो भी यूज करा हमने। तो ये हमने लगाया पिन पे और ऐसे कर दिया बाहर को, तो ये हमारा खाली हो गया पिन। दूसरी वाली पिन पे कर लेंगे। थोड़ा सा हम इसको जूम कर लेते हैं, इतना कर लेते हैं ताकि ये आपको साफ दिखाई दे। अभी दूसरी पिन है, ये भी हमने बाहर को करा, और अंदर को भी कर सकते हैं हम। और बाहर को करने से इसके अंदर नहीं जाएगा इतना। और इसको हम ज्यादा देर तक वहां पे नहीं रखेंगे या घुमाएंगे, रगड़ेंगे नहीं उस पर, क्योंकि हमारे ट्रैक से टूट जाएंगे। ये हो गया। और तथा आप मास्क लगा लें, सेफ्टी का ध्यान रखें, क्योंकि इसका धुआं खतरनाक होता है। तो आपको दिख रहा होगा ये साफ हो चुकी है लगभग। हम इसको देखते हैं, इसमें अगर थोड़ा बहुत टकरा होगा तो इस ऐसी को हम ऐसे कर लेते हैं। कुछ पिनें इसमें मुड़ी होती है, तो उनको आप सीधा कर लें। पिनों को भी आप सीधा कर सकते हैं इससे। जो पिन टेढ़ी है उनको आप सीधा करके तब आसानी हो जाती है निकालने में। और अभी हम इसको निकालने की कोशिश करते हैं, निकल जाएगा। ये हमारा निकल गया है। अब इसको बाद में अभी लगाएंगे दूसरा। ये हो गया। तो ये हमारा हो गया। अब हम इसको इसमें वापसी जब हम लगाते हैं, कोई भी हमारा ट्रैक एक भी अपनी जगह से कुछ भी टूटा नहीं है, साफ ट्रैक है एकदम, और ये आसानी से हमारा निकल गया। हम इसको वापसी लगाते हैं, जैसे बदलते हैं हम नया लगाते हैं, तो इसको हम यहाँ पे लगा देंगे वैसे। तो अभी हमने सीखा कि आईसी को रिमूव कैसे करते हैं, और अब हम सीखेंगे कि जब आईसी हम नई आईसी इसमें डालते हैं तो हमें किस तरीके से लगाना चाहिए। हमें आईसी की पिनों को जो दूसरी आईसी है उसके बराबरी के हिसाब से पीछे से देख लेना है, और उसके बराबर हाइट में रखना है, और उसके जैसा कर लेना है इसको बराबर में। और उसके बाद फिर सबसे पहले हमें ये नहीं, हमें कहीं से भी वो नहीं करनी है, बीच वाली पिन को फोल्डिंग चढ़ा लेनी है। उस पर बीच वाली पिन को फोल्ड करना है, कोई से भी बीच में से कोई सी भी एक पिन ले लें, और उस पर हम फोल्डिंग कर लेंगे ऐसे। तो ये हमारी आईसी फिक्स होगी। और अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगा लिया, और उसके बाद हम कोने वाली 2 पिनों को फोल्डिंग कर देंगे। एक ये फोल्डिंग हो गया, और पीछे से देख लेंगे सारी पिनें हमारे बराबर निकली हुई है बाहर, कोई कम ज़्यादा तो नहीं है। तो उस हिसाब से हमें देखना है। और बीच में फोल्डिंग करने से फायदा ये होता है, अगर इधर उधर की पिनें हमारे कोई ज़्यादा बाहर है या ज़्यादा अंदर है तो हम उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया इस तरफ का। अब हम इधर वाली पिन को भी कर लेते हैं, तो ये हो गया। अब हम कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, यहीं से कर लेते हैं। और ज़्यादा देर तक हमें आयरन वहाँ पर रखना नहीं है, जल्दी जल्दी करना है।
और ज़्यादा सोल्डिंग नहीं चढ़ानी, क्योंकि पिनें शॉर्ट हो सकती है फिर। तो ये हमारी सारी पिनें सोल्डिंग हो गई है और कितनी जल्दी हो गया है आपको दिखा देते हैं। एक भी पिन कहीं पे भी शॉर्टेज नहीं होगी, नजदीक से दिखा रहे हैं आपको, वो कहीं पे भी कोई शॉर्टेज नहीं है। और शॉर्टेज चेक करने के लिए आपको ये ट्वीजर ले लें या ब्रेक नोक की वो ले लें, बीच में आप ऐसे लगाएंगे तो आर पार हो जाना चाहिए, बीच में अटकना नहीं चाहिए, सोल्डिंग इतनी चढ़नी चाहिए उसको। तो उससे ही पता लग जाता है हमारे कोई भी पिन शॉर्ट नहीं है। और ये हमारा आसानी से लग गया है और सारी पिनों पर सोल्डिंग अच्छे से हो गई है। इस तरीके से प्रोफेशनल तरीके से हो जाता है। तो हमने सीख लिया है आईसी को लगाना। आईसी को हम नीचे बिठा लेते हैं, इस तरीके से, और इसमें हम बोल्ट लगा लेंगे, बीच में लगा लेते हैं बोल्ट का। तो ये हमने कर दिया है, अभी हमारा ऊपर से सही से बैठ गया है। अब हम इसमें और बोल्ट भी लगा देंगे। तो ये हमारा बोर्ड हो गया है रेडी। ठीक है, तो इस तरीके से हम रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर ऐसी की प्रॉब्लम आती है इस बोर्ड में और इसमें ख़राब होने के लिए कुछ है नहीं। ये वीडियो यहीं पर एंड कर देते हैं, अब काफ़ी लंबी हो गई है और इसकी वायरिंग कनेक्शन जो भी पूरी की पूरी वीडियो बनी हुई है और आप जाके देख सकते हैं हमारे चैनल पर। तो मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू।